जी तो दोस्तों इसमें मसला क्या था, जैसे इसको सीरीज बोर्ड पे लगाते हैं तो सीरीज ग्लो हो रही थी, लेकिन ये आगे सेपरेट नहीं हो रहा था। इन्होंने मुझे बताया था कि इसके जो दरवाजे वाली ग्रिप है वो टूटी हुई है, तो इसके बारे में देख लीजिएगा, शायद इसी वजह से नहीं ऑन हो रहा। तो उनका ख्याल बिल्कुल ठीक था, इसी वजह से ऑन नहीं हो रहा था क्योंकि इसके आगे स्विचेस लगे होते हैं। तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले तो जो आम ओवन होते हैं उसके पीछे से एक कवर उतार के, इसके पीछे से पेज लगे होते हैं, एक आधा साइडों पे पेज लगाता है, तो उसका कवर उतार के बाहर निकालना पड़ता है। फिर उसके दरवाजे के ऊपर दो पेज लगे होते हैं, उससे वो जो खोल के दरवाजा उसका आसानी से आजाद हो जाता है, फिर उसको जो हम रिप्लेस कर सकते हैं। लेकिन इस ओवन के केस में इस तरह बिल्कुल नहीं था, ये इसी तरीके से उसका दरवाजा को बगैर खोले ही इसका जो है यहाँ से कवर निकल जाना था, क्योंकि ये जो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का एक पैनासोनिक का मॉडल था। आप पहले इसको चेक कर सकते हैं, इसके बारे में आगे चल के भी दिखाते हैं। इसको यहाँ से उठा के यहाँ से सबसे पहले इसके अंदर से यहाँ पे ग्रिप निकाल लेंगे और ये मार्केट से ले आएंगे। ये ग्रिप क्योंकि एक ऐसा मॉडल था जो कि मार्केट में मौजूद नहीं थी, तो एक भाई से बिल्कुल जेन्युइन इसके साथ की मिली है, जो कि उन्होंने थोड़ी सी कॉस्टली दी है, लेकिन ये मिल इसके साथ की बिल्कुल जेन्युइन गई है। अब जो इसको ले आते हैं, ये इस तरीके से आप इसका लॉक किसी टेस्टर या पिचकस की मदद से उतार सकते हैं, बाकी जो लॉक खोल के इसको छुड़वा सकते हैं। अब इसका जो एक स्प्रिंग होता है उसका अपने लाजमी ख्याल करना होता है। स्प्रिंग को उसके लॉक के अंदर फंसा के एक बॉडी के अंदर स्प्रिंग का एक और लॉक